हे गाइस, तो आज हमने बनाई थी इडली। तो इडली बनाने के लिए हमें चाहिए एक सबसे पहले बाउल। उसमें मैंने 1 किलो सूजी डाली एंड आधे किलो दही और उसमें नमक टेस्ट अनुसार डालकर उसको अच्छे से बेस बना लेंगे और इसको फेंट लेंगे। फेंटने के बाद इसको हम 2 घंटे के लिए छोड़ देंगे। फिर मैंने एक गैस पर कढ़ाई रखी और उसमें पानी गर्म होने रख दिया और कटोरियों में तेल लगाकर इडली के बेस को डाल देंगे। 15 मिनट के लिए इडली कढ़ाई में रखेंगे। फिर 15 मिनट बाद मैंने इडली को निकाला और ये देखिए कितनी सॉफ्ट और ये एकदम गेंद की तरह इडली बनी है ना। ये इडली बनकर हमारी तैयार है एंड इसको एंजॉय कीजिए। थैंक यू।